आप लोगों को लगता है कि बहुत लकी रहे और बहुत काम कर गया और पढ़ाते बहुत अच्छा थे, डिलीवरी बहुत अच्छी थी। नहीं, ऐसा नहीं, सब ट्राई किया था, कुछ नहीं चलता था। और ये सब वीडियोस डालने में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये नहीं है कि व्यूज़ नहीं आ रहे, प्रॉब्लम ये है कि सारे दोस्त रिश्तेदार सब देख रहे हैं कि क्या कर रहा है, और उसके बाद आप किसी फंक्शन में, शादी में किस मुंह से जाओगे।